रुद्रप्रयाग जनपद में क्वारंटीन केंद्रों में दयनीय स्थिति बनी हुई है, जिस कारण प्रवासी ग्रामीणों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों में स्थित विद्यालय और पंचायत भवनों में क्वारंटीन केंद्र बनाया गया है, लेकिन इन केंद्रों में बारिश होते ही पानी टपक रहा है, जिस कारण यहाँ क्वारंटीन प्रवासी रात के समय सो नहीं पा रहे हैं। कोरोना महामारी के चलते इन दिनों हजारों की संख्या में देश विदेश के प्रवासी ग्रामीण रुद्रप्रयाग पहुंच रहे हैं। यहां पहुंच रहे ग्रामीणों को गांवों के पंचायत भवनों और विद्यालयों में क्वारंटीन किया जा रहा है, लेकिन क्वारंटीन केंद्रों की दुर्दशा बनी हुई है। स्थिति यह है कि बारिश होते ही इन केंद्रों में पानी टपक रहा है। कल रात से जनपद में बारिश जारी है, जिस कारण कहीं क्वारंटीन केंद्रों की छत से पानी टपक रहा है। बता दें कि बारिश के बाद मुसाडुंग प्राथमिक विद्यालय की छत टपकने लगी और कमरे के भीतर पानी भर गया, जिस कारण यहाँ क्वारंटीन लोग रात भर सो नहीं पाए। बड़ा सवाल यह है कि प्रवासी ग्रामीणों को क्वारंटीन के रूप में इन विद्यालयों में मात्र 14 दिन गुजारने हैं, लेकिन जब विद्यालय खुलेंगे तो ऐसी स्थिति में छात्र छात्राएं इन विद्यालयों में किस हालत में रहेंगे। अब मानसून सीजन भी शुरू होने वाला है। विद्यालय में क्वारंटीन लोगों का कहना है कि बारिश होते ही छत टपक रही है, जिस कारण कमरे के भीतर पानी भर रहा है। कमरे में रहना मुश्किल हो रहा है, लेकिन सूचना देने के बाद कोई भी कार्यवाही नहीं की जा रही है। वहीं जिलाधिकारी वंदना चौहान ने कहा कि ग्रामीण इलाकों में क्वारंटीन सेंटरों में पानी टपकने की शिकायत आई है, जिसके बाद तिरपाल लगाकर व्यवस्था कर दी गई है और अगर प्रवासियों को फिर भी यहाँ रहने में कोई समस्या होती है तो उन्हें कहीं और शिफ्ट करा दिया जाएगा। ना हमारे साथ कोई आया इधर। और कल रात को बारिश आई और जो कि इधर पूरा पानी भर चुका है। अंदर जिस क्वारंटीन रूम में पूरा पानी भरा, इतनी हालत बुरी थी हमारी, कल हम पूरी रात सोए नहीं। और मैंने खुद प्रधान को कॉल किया था, उन्होंने कहा कि अभी रात हो चुकी है, इस बारिश में हम नहीं आ सकते हैं, तो बोला कि कल सुबह आपकी व्यवस्था कर देंगे। हमारे क्वारंटाइन सेंटर की ऐसी व्यवस्था हालत हो रखी है। कल रात बारिश आई और सारा रूम के अंदर पूरा पानी फैल गया और कल रात हम लोग सोए नहीं, ठीक। और हमने प्रधान को कॉल किया, प्रधान ने क्या जवाब दिया कि कल सुबह देखेंगे। और उन्होंने ऐसा भी कहा कि आप लोग बाहर सो जाओ, आप लोग बाहर सो जाओ और सुबह जो हो बात सुबह हो जाएगी। सुबह जब ये शिकायत मेरे सामने आई थी तो संबंधित नोडल अधिकारी वहाँ गए थे और जो लोग वहाँ पे क्वारंटीन में रह रहे थे 4 लोग, उनसे भी बात हुई थी। दूसरा विद्यालय वहाँ पे ऑल्टरनेट भी ढूंढा गया था, उसमें भी पहले से लोग क्वारंटीन हुए हैं, तो इसलिए वहाँ पे रखने की संभावना नहीं थी। तो वहीं पे तिरपाल वगैरह लगा के पानी का जो लीकेज हुआ था उसका समाधान किया गया है। इसमें हम ये भी विचार कर रहे हैं कि यदि इसमें